Morning friends, our next concept is a reflection of a line. Suppose one line is an incident ray and it falls into the another ray, so that goes into the in reflection way. So we have to find out the equation of the reflected ray and other things also. So that depends ki kis tarah se usne information de rakhi hai, to uske according uspe kaam karna hota hai. Isme particular kuch books mein uska bana rakhe hain unhone formulas जो कि लगभग यूजलेस है, उसकी जरूरत नहीं होती है. आप डायरेक्टली इसको वर्कआउट करके इसको निकाल सकते हैं. तो हम बेसिक कॉन्सेप्ट देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या चीजों की यूटिलिटी रहती है. देखिए, अगर इंसिडेंट रे है, दिस इज वन रे एंड सपोज वन लाइन इज इंसिडेंटेड हियर. सो दिस लाइन इज लेट से L1 इक्वल्स टू 0 और सेकेंड लाइन पे ये गिरती है L2 इक्वल्स टू 0 और ये वाली जो लाइन है दिस विल बी द रिफ्लेक्टेड रे. ठीक है, so we know that this is the reflected ray or straight line, ek hi bata hai. It is going into the particular one sided, so that's why it is known as the ray. But that wo equation to straight line ki hi hogi, theek hai na. So ye line hai aur uske according aayegi is particular second line pe wo incident hogi, right? And it will act like in a mirror. Ye mirror ki tarah kaam karega, right? And it will be reflected. So we require the equation of the reflected ray. Reflected ray ki equation chahiye hoti hai ya aur kuch chahiye hota hai. Suppose if these are the two points, yahan is point pe jo is pe incident hoti hai, ho sakta hai ki mirror aapka iske respect mein yahan pe bhi rakha ho, is taraf bhi mirror ho sakta hai. So mirror agar is tarah se hai to iska reflection fir iske around is tarah se jayega. Dekhiye, agar mirror is taraf hai perpendicular to this, so what is there, this will be the reflected ray. Or reflected ray or is taraf reflected ray, both are same. So equation wise dono mein koi fark nahi aayega, dono ko equation ek hi likhna hai aapko, theek hai. Aur dekhiye, ek aur cheez ki utility hoti hai, kai baar hame isme jis cheez ko jis feature ko use karna padta hai wo ye hai ki hame image bhi nikalni padti hai. Aapko suppose ye given hai, this line is given. And suppose this line is given and this line is required. Let suppose this line is required. So point kya hoga ki hum dono lines ko yahan pe intersect kara ke ye point find out karenge. We can find this point. You can find out this point. Dono ka point of intersection nikal lenge, right? Lekin point kya hai ki agar maan lijiye hame reflected ray ki equation required hai, to yahan pe ek point suppose karenge. You have to take one point here. तो यहाँ पे एक पॉइंट लेंगे, दैट पॉइंट शुड लाई ऑन टू द लाइन. तो आप कुछ भी एक्स जीरो प्लेस कर दीजिए तो उसके करस्पॉन्डिंग वाई की वैल्यू मिल जाएगी. सो यू समटाइम्स यू हैव टू फाइंड आउट द इक्वेशन पॉइंट हियर और उसकी इमेज निकालनी पड़ेगी. देखिए, जब आप इसकी इमेज निकालते हैं तो आपके पास में एक पॉइंट ये होता है और एक पॉइंट ये होता है. नाउ यू हैव द टू पॉइंट्स and you can write the equation of this line. इस line की equation फिर उसमें लिख सकते हैं easily, ठीक है ना. तो देखिए, हम इसके ये mainly यही कि इसमें concepts हैं और जो books में लिखे रहते हैं formulae वो useless हैं, उनका कोई जरूरत नहीं है कि आप उनको याद रखें. उसमें L1, L2, L3 बना के उन्होंने कुछ results तैयार किए हैं, उनको याद रखना पड़ता है. But when the question comes in another form, तो वो सारी हम चीज़ें जो याद की हुई हैं वो हमारे लिए गलत होती हैं. बिकॉज क्वेश्चन जो दिया होता है वो कहीं ना कहीं कॉन्सेप्चुअल कॉन्सेप्ट पे दिया होता है, उसको लर्निंग बेस्ड हम याद रखें तो इसी एक ही तरह के क्वेश्चन नहीं बनेगा कि एक लाइन है, सेकेंड लाइन है और थर्ड लाइन रिफ्लेक्शन लाइन है. एंड द क्वेश्चन इज क्रिएटेड इन मैनी वेज. सो बेसिक फंडा इज टू रिमेंबर द कॉन्सेप्ट. कॉन्सेप्ट यही है, जितनी बातें मैंने आपको यहाँ बताई ये. अब देखिए, डायरेक्ट क्वेश्चन लेते हैं इसका. See, this question is given, right? A ray of light along the x plus root 3 y equals to root 3 incidented on the x axis. वो x axis पे incident हो रही है, ये हम clearly देख सकते हैं ना. And gets reflected, and it gets reflected. Equation of the reflected rays. अब इसको हम थोड़ा study कर लें, यहाँ directly देख लें कि ये इसमें हो क्या रहा है line में, ठीक है ना.
लाइन की इक्वेशन देखिए इस तरह से रहेगी, दिस इज द एक्स एक्सिस राइट, एंड इस पर्टिकुलर वैल्यू को देखें हम इसमें एक्स एक्सिस पे क्या होगा। उससे पहले लाइन को हम देख लें कि लिखा जा सकता है रूट थ्री वाई इक्वल्स टू माइनस एक्स प्लस रूट थ्री, और इसको अगर डिवाइड कर दें सो माइनस वन बाय रूट थ्री इंटू एक्स प्लस वन आ रहा है। लाइन का हम स्लोप ले पा रहे हैं, एंगल देख पा रहे हैं कि वो एंगल क्या क्रिएट कर रही है, और उसका स्लोप आ गया टेन थीटा की वैल्यू आ गई माइनस वन बाय रूट थ्री। सो दिस वैल्यू इज फॉर द टेन वन एटी माइनस थीटा, सो टेन वन एटी माइनस थीटा, थीटा इज वन बाय रूट थ्री, वैल्यू होती है 30 डिग्री की, तो ये एंगल जो है टेन 150 का है, दिस इज टेन 150 डिग्री, टेन 150 डिग्री इक्वल्स टू माइनस वन बाय रूट थ्री, सो इट इज मेकिंग द 150 डिग्री एंगल राइट। अब देखिए 150 डिग्री एंगल अगर बना रही है इंसिडेंट रे तो उसकी पोजीशन ऐसी है, इट इज मेकिंग द 150 डिग्री एंगल, सो दिस एंगल इज 30 डिग्री, दिस पर्टिकुलर एंगल इज 30 डिग्री। आपको देखिए ये चीज हम बनाएंगे एंड दिस लाइन नाउ क्लियरली रिटन एज एक्स प्लस रूट थ्री वाई इक्वल्स टू रूट थ्री, दिस इज द इंसिडेंट रे एंड दिस इज द एक्स एक्सिस, और जब एक्स एक्सिस पे वो गिरती है तो एक्स एक्सिस पे वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है, वाई कोऑर्डिनेट उस पे जीरो होता है, तो यहाँ पे एक काम करेंगे कि पुटिंग वाई इक्वल्स टू जीरो, वाई जीरो पुट कर दीजिए इसमें, सो एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपको रूट थ्री, एक्स इज रूट थ्री, सो दिस पॉइंट इज रूट थ्री कॉमा जीरो, अब ये भी मालूम चल गया। और अगर एक्स एक्सिस के अबाउट रिफ्लेक्शन लेगी तो ये एंगल 30 डिग्री होगा, द होल एंगल इज दिस वन इज 150 डिग्री एंड दिस इज द एंगल दिस लाइन इज मेकिंग विद द एक्स एक्सिस पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस, तो वो एंगल बना रही है, तो जो देखिए रिफ्लेक्शन के बाद डेफिनेटली 30 डिग्री एंगल बनाएगी, साफ दिखाई देता है कि ये वाला जो ये लाइन है दिस इज द योर रिक्वायर्ड लाइन, और इस लाइन की इक्वेशन आपको लिखने का है राइट। नाउ यू नो क्लियरली टू पॉइंट्स, यू नो द एंगल दिस लाइन इज मेकिंग विद द पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस, दैट इज द 30 डिग्री एंगल एंड वन पॉइंट, एक लाइन पे पॉइंट भी मालूम है, तो आप डायरेक्टली आप लिख दीजिए रिक्वायर्ड लाइन, रिक्वायर्ड लाइन की इक्वेशन हो जाएगी वाई माइनस वाई वन इक्वल्स टू एम, लाइन का स्लोप हो जाएगा टेन 30 डिग्री राइट into x minus x1 root 3 and this is the equation y equals to tan 30 is 1 by root 3 into x minus root 3, so can be written as root 3 y equals to x minus root 3, इसको आप आंसर चेक कर लीजिए root 3 y equals to x minus root 3, b option is correct here ठीक है, इस तरह से हमें b option सही मिलता है, तो ये बहुत ही अच्छा concept है। इसके बाद में next question लेते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, सपोज अ रे ऑफ लाइट लीव्स एल ई ए वी एस लीव्स द पॉइंट 3 4, वो पॉइंट छोड़ती है, लीव्स मीन छोड़ती है फ्रॉम द पॉइंट 3 4, इट लीव्स द पॉइंट 3 4, रिफ्लेक्ट्स फ्रॉम द वाई एक्सिस, वाई एक्सिस से रिफ्लेक्ट करती है एंड मूव्स टुवर्ड्स द एक्स एक्सिस एंड इट मूव्स टुवर्ड्स द एक्स एक्सिस, सो इट इज ऑल्सो गिवन दैट इसका जो मूवमेंट है वो आफ्टर द रिफ्लेक्शन फ्रॉम द वाई एक्सिस इट इज कमिंग टूवर्ड्स द एक्स एक्सिस राइट, देन रिफ्लेक्ट्स फ्रॉम द एक्स एक्सिस और फिर वो वापस एक्स एक्सिस से रिफ्लेक्ट करती है, फाइनली अराइव्स एट द पॉइंट 8 2 एंड फाइनली दिस रे ऑफ लाइट अराइव्स एट द पॉइंट 8 2 द वैल्यू ऑफ एक्सिस, तो उसमें एक्स की वैल्यू रिक्वायर्ड है ठीक है ना। सो अब देखिए इसमें एक काम करेंगे, पूरा डायग्राम बना लेते हैं, तो ये पॉइंट होगा फर्स्ट द पॉइंट इज पहली पोजीशन है उसकी 3 4 पे, तो इनिशियली तो वो जो पॉइंट था 3 4 पे था, तो 3 4 देखिए यहाँ रख लेते हैं 1 2 3 एंड 1 2 3 4, लेट्स से दिस इज द पॉइंट, दिस इज द 3 4 पॉइंट इस जगह पे था राइट, एंड व्हाट इज देयर सपोज अ रे ऑफ लाइट लीव्स द पॉइंट 3 4 रिफ्लेक्ट्स फ्रॉम द वाई एक्सिस, वाई एक्सिस ये है और वाई एक्सिस से ये रिफ्लेक्ट हो रही है ठीक है, रिफ्लेक्शन लेके फिर ये इस तरफ जाएगी टुवर्ड द एक्स एक्सिस, टुवर्ड द एक्स एक्सिस जाएगी राइट, एंड फ्रॉम हियर इट रिफ्लेक्ट्स फ्रॉम द वाई एक्सिस, इट रिफ्लेक्ट्स फ्रॉम द वाई एक्सिस
y एक्सिस से रिफ्लेक्शन कर दिया राइट एंड देन रिफ्लेक्ट्स फ्रॉम द एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस से भी मान लीजिए इसको रिफ्लेक्शन दे देंगे, इस तरह से रिफ्लेक्शन दे दी, तो यहाँ एंगल इक्वल करना होता है, एंगल ऑफ इंसिडेंट इज इक्वल टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, वो आप फिजिक्स में जानते हैं ठीक है ना। तो उसके बाद में बोलता है कि दैट अराइव्स एट द पॉइंट 82, तो 82 तो आगे आ जाएगा, दिस इज अराउंड यहाँ पे होगा, लेट से दिस पॉइंट इज 8.2, दिस पॉइंट, इस पॉइंट पे ये पहुंचती है, देन वैल्यू ऑफ एक्सिस। तो जब एक्स एक्सिस पे अगर गिरेगी, देखिए इनिशियली ये रे इस तरह चलेगी और यहाँ पे जो जनरल पॉइंट होगा 0.y होगा ऑन द वाई एक्सिस राइट, व्हेन इट लीव्स फ्रॉम देयर सो इट रीचेस हियर, सो लेट्स से दिस पॉइंट इज पी पॉइंट, दिस द क्यू पॉइंट, तो इस जगह जो कोऑर्डिनेट देगा वो x.0 होगा, बिकॉज ऑन द एक्स एक्सिस द कोऑर्डिनेट विल बी द x.0 राइट, एंड नाउ इट इज रीचिंग एट द पॉइंट 8.2 और इस तरफ से इसका रिफ्लेक्शन जा रहा है राइट, एंड वी रिक्वायर द वैल्यू ऑफ एक्स, देन वी फाइंड, वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स। अब देखिए कैसे काम करेंगे, इसमें हमें ये वाला पॉइंट निकालना है, तो उसके लिए ये अच्छा सवाल है, इसमें ये पार्ट में हटा दूं इसमें थोड़ा सा राइट, इस पॉइंट के अबाउट इसका हम रिफ्लेक्शन ले लेंगे, क्योंकि ये वाली जो लाइन है इसी रे पे, इस रे पे आपका ये वाला पॉइंट पड़ रहा है x.0, x.0 उस पॉइंट पे आ रहा है, सो इट्स ए इंटरेस्टिंग सिचुएशन, विदाउट डूइंग एनीथिंग वी कैन फाइंड आउट द कोऑर्डिनेट वैल्यू एक्स। कैसे? क्योंकि ये अगर 0.3.4 है अबाउट द वाई एक्सिस, इसका रिफ्लेक्शन होगा तो वो यहाँ आएगा, तो देखिए इस लाइन पे हमें जो पॉइंट मिलेगा वो मिलेगा -3.4 मिल जाएगा राइट, सो वी नो दिस कोऑर्डिनेट। नाउ सी हियर, अबाउट द एक्स एक्सिस अगर रिफ्लेक्शन लेगा तो ये इस लाइन पे आएगा, ऑन दिस लाइन, एंड वी कैन नो द कोऑर्डिनेट ऑफ दिस पॉइंट ऑल्सो, तो इस जगह जो पॉइंट होगा एक्स डिस्टेंस 8 होगी, नीचे जाएंगे तो -2, सो 8 -2। नाउ व्हाट इज देयर, वी नो द टू पॉइंट्स ऑन दिस लाइन, तो हम इसको टू पॉइंट फॉर्म से लाइन की इक्वेशन बना सकते हैं राइट, तो उसकी लाइन की इक्वेशन आप बना दीजिए और उसमें ये 0.0 प्लेस कर देंगे तो एक्स निकल जाएगा ठीक है। सो इक्वेशन इसको आप लिख देंगे, नेमिंग कर देते हैं, लेट्स से दिस इज द पॉइंट पी एंड क्यू, इक्वेशन ऑफ पी क्यू में डायरेक्ट लिख दूं, इक्वेशन ऑफ पी क्यू वी नो द टू पॉइंट्स ऑन द पी क्यू लाइन, दिस इज द वन पॉइंट एंड दिस इज द सेकंड पॉइंट, तो टू पॉइंट फॉर्म से इसकी लाइन की इक्वेशन लिख रहे हैं, y-4 इक्वल्स टू y2 इज -2, y2 -y1 अपॉन x2 इज 8, x2 -x1 +3 राइट, इंटू x-x1 x+3 राइट, तो ये हो जाएगा y-4 इक्वल्स टू -6/11 इंटू x+3, यू कैन राइट द 11y-44 इक्वल्स टू -6x एंड -18 राइट, वट एवर इज द इक्वेशन, जो भी इक्वेशन बनी है ये बन गई आपकी 6x+11y इक्वल्स टू 44-18 26 राइट, सो दिस इज पॉजिटिव, ये हमने एक इक्वेशन बना दी है राइट, और इसमें एक्स की वैल्यू निकालने के लिए बोल रहा है, तो ये जो कोऑर्डिनेट है उसमें डेफिनेटली आपको पता है कि वाई कोऑर्डिनेट तो 0 ही है, तो और ये कोऑर्डिनेट इस लाइन पे पड़ रहा है, इस लाइन पे आप क्या करेंगे, पुटिंग y इक्वल्स टू 0 इन लाइन टू गेट द वैल्यू ऑफ x राइट, तो उसमें y 0 पुट कर दीजिए, y 0 पुट करेंगे सो 6x इक्वल्स टू 26, x की वैल्यू है 26/6, इट कैन बी द 13/3, सो x इक्वल्स टू 13/3 इज द आंसर, बी ऑप्शन इज करेक्ट। उसके बाद और भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ रे में अच्छे सवाल होते हैं,